हेलो दोस्तों, शीला मीना की तबीयत खराब है। इनके पतिदेव दवाई पिला रहे हैं इनको चक्कर और काफ़ी सारी दिक्कत हो रही थी और कल शायद इनको हॉस्पिटल में भी एडमिट करवाया गया था। शीला, कैसा लग रहा है अब तुझे? ठीक है थोड़ी बहुत? अच्छा, तो थोड़ा अच्छा महसूस कर रही हो तुम अपने आप को? अच्छा, तो यार ऐसा पति सभी को मिले। वो खुद दवाई दे रहे हैं, इसकी उठने की भी कंडीशन नहीं थी। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सभी ठीक हूँ। लेकिन आज में शीला की कुछ जुकाम की जैसे तबीयत खराब है, अभी भी सो रही है। हम लोग आए थे ब्लॉग बनाने हैं लेकिन अभी भी सो रही है। अच्छा, तो जुकाम उकाम मिटा या नहीं मिटा तेरा? काल शीशा बोतला चढ़ा रही जा हैं? हाल तो थोड़ी घणी चप रहा। अच्छा, बहुत बढ़िया नाक से जुकाम उकाम हो रही है? हाँ, बहुत बढ़िया। गले जाम हो गयो। अच्छा, गड़ो भी जाम हो गया? बोलनी ना रहा आज बोल। सब तो ये बिस्तर कहाँ मिला तेरे को, ये वाला? कायगरा बिस्तरी कोई ना जो बोरिया होने से जाने 50-70। अच्छा, तो ये पत्थर तो बहुत ठंडे रहते हैं। अभी सर्दी का टाइम है, तुम्हें जुकाम हो रहा है तो नीचे सो रही? ना जो अब ठंडा है। अच्छा। आके दिन धूप आ रही थी। और किसान जो थे कसान से कहा मैं तो नहीं देख भाई ना, देगा जुकाम उकाम खाता है पूछियो। हाँ, घना मोड़ा संभाल लिया मारो। मोड़ा का माँ की छोआ जी ग्राम वो दुख पाओ वही लिया था ले रहा है। बोला रहा ना आओ माँ का। की हालत खराब चल रही आज। हालत खराब है भाई शीला मीना की तो। बोले नारे गड़ो जाम क्यों आज तो गलो जाम बढ़िया हुई यार, जामना भी मारा भाई ना तो बोल बाका बोन पीछे लगता है का तो पीछे लग रहा है। कल दवाइयां दे दी डॉक्टर ने, है ना? दवाइयां वगैरह वहाँ पड़ी थी। दवाइयां बता दीजिए।